सी आर क्र। सी की आवाज निकलेगी क, आर की आवाज र, और इन दोनों को मिलाकर एक नई आवाज बन रही है क्र, क्र। जैसे कि क्रैक, क्रैक। हमारा नेक्स्ट वर्ड है फ्र, फ्र। एफ आर, फ्र, फ र, फ्र। जैसे कि हम बोलते हैं फ्रॉम, फ्रॉम, उसकी आवाज निकलती है फ्र।